अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सा चिकन पराठा रोल लेके आई हूँ और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम जो है पराठे का आटा गूंथ लेंगे। मैंने यहाँ पर 2 कप आटा लिया है और इसमें 1 चम्मच में नमक डाल रही हूँ और 2 चम्मच में हम घी ऐड करेंगे। आटा हमारा अच्छे से गूंथ चुका है। अब इसमें हम ऑयल लगाकर इसको 30 मिनट्स के लिए रख देंगे, जब तक हम चिकन रेडी कर लेंगे। चिकन को 7 से 8 मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम स्पाइसेस ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर 1 चम्मच सिरका ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं और इसे अब हम 4 से 5 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे, जब तक हम अपनी वाइट सॉस रेडी कर लेंगे। मैं यहाँ पर 1/4 कप जो है दही ले रही हूँ। इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। मैंने यहाँ पर लहसुन का पेस्ट लिया है। आप चाहें तो लहसुन पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी सॉस यहाँ बनकर रेडी हो चुकी है। चिकन को देख लेते हैं। चिकन भी हमारी टोटली पक चुकी है। इसे हम उतार लेंगे और अब पराठे बना लेंगे। पराठे हम घी से तल लेंगे। इसी तरह हम सारे अपने पराठे रेडी कर लेंगे। पराठे हमारे बनकर यहाँ तैयार हो चुके हैं। अब हम रोल बना लेंगे। बहुत ही क्विक रेसिपी है। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग फ्रीज़र वाले जो तैयार पराठे होते हैं आप लोग वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑन कर दें, ताकि आप लोगों को इसी तरह की मज़ेदार सी और झटपट रेसिपीज़ मिल सकें। मैं इसमें थोड़ा सा केचप ऐड कर रही हूँ। आप लोग अगर चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। झटपट क्विक चिकन रोल पराठा हमारे यहाँ बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और दुआओं में याद रखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।